हल्दलपुर थाना के अंतर्गत सिमराजपुर चट्टी पर हफ्तों से हो रही चोरियां प्रशासन सो रही। नहीं बाट नहीं खाला तुरले 10-15 गो ताला तुरले वो से तुरले देखो तो उता गिरधारी कल सके सुटिया तनी फोन करबो उनके तनी हम बतिया तो हम का भइल रे को दे तक भाई ताला गिरबो उ देखे तो हम घर का देखने जा तो कोने के तन देखी तो नील खए भाई अंदर से नीलो को हो बंद से ताला होय फोन करबा गुंडिया फोन कर दे लोग अंदर से जाए लगबा नहीं अंदर तो अंदर से किधर बोल रहे ये अंदर से ना ताला नहीं तोड़ दो तलवार तोड़ खुल फेंक दल बना से का कुछ तलवार तोड़ ले से दोनों तलवार तोड़ बावजूद तोड़ के फेंकल बना से टिप्पा का नंबर बाटे आऊ का कलर छटका बाबा आवता ना छटको बाबा आवता ना ना फोन करिए मुझे बीच में डाल के फोन लगा दे चलो कितना बा एकदम ना पड़ जाए घरों से घरों से करो